ये देखो भाई साहब, छोटी छोटी कितनी सारी मछलियाँ हैं। और देखो हाथों से ही पकड़ ले रहे हैं ये लोग। और काफ़ी डिमांड होती है इन मछलियों की, और काफ़ी पसंद की जाती है। जो मछलियाँ खाता है उनको उनको अच्छे से पता होगा ये कौन सी मछली है और कितनी ज़्यादा इनकी डिमांड है मार्केट में। इन कस्टमर से इन मछलियों को काफ़ी पसंद करते हैं, और काफ़ी कॉस्टली भी होती हैं मछलियाँ, और काफ़ी टेस्टी भी होती हैं भाई। बहुत अच्छी मछ